साले डी डी कहाँ की बर्फी ना गई थी। हाँ क्या ये गाड़ी दमन की है क्या? दमन की ये गाड़ी। हाँ देहरादून हो सकते हैं, देहरादून हो सकते हैं। अब बहन के शूट तो हमारे वीडियो का लिंक कर रहे हैं। नज़ारे अरे भाई कौन है वीडियो लिंक कर नज़ारा दे। ऐसा लग रहा है कि अपन नीचे आ गए। आप आ गए नीचे? नहीं आए, आ गए। यहाँ हॉर्न बजाना मना है यार। साला अरे बुड्ढे ने खड़ा कर दी रहा है। नीचे आने वाले हैं यार, क्या है अब यहाँ से। क्या? हाँ 5-7 किलोमीटर से ज़्यादा है शायद से। फिरोजपुर 255। परमाणु बम की मंडी तो वो हो रही।
जाऊंगा, साला का वहीं कपड़े जाऊंगा।